वो दो रुख अब मखलू के अंदर रूहे तकलीफ हुई मसलता मतलब है तो आलम अरुआ में तमाम रूहे तकलीफ हो गई जहां रूए तकलीफ हुई वहां रू रू है अब रू के इमें यह बात नहीं है कि मैं जैद हूं मैं बकर हूं मैं महमूद हूं मैं औरत हूं मैं मरद हूं अब हम रू का नाम औरत और मर्द नहीं रख सकते अगर हम रू का नाम औरत और मर्द रखते हैं तो फिर हमें अल्लाह का नाम भी औरत और मर्द रखना पड़ेगा रू एक ऐसी रोशनी है नूर है कि उसको हम औरत और मर्द के नाम से नहीं जानते अलबत् रू चूंकि दो रुखों पर तखलीक के कानून से वाकिफ है इसलिए जब भी रूह अपना मुजाहरा करती है किसी वजूद में किसी मादी जिसम में तो वो दो रुखों में अपना मुजाहरा करती है एक रुख मुजक्कर है और दूसरा रुख मुरंदस है और रूह जब अपना मुजाहरा करती है किसी एक रुख में तो जो रुख गालिब हो जाता है उसका हम नाम देते हैं मर्द का अगर दूसरा रुख औरत का गालिब हो जाए तो उसको नाम रख देते हैं और हजरत खास आजम दस्तगीर बड़े पीर साहब की बहुत सारी करामात हैं एक करामत में ये भी उनका एक कदम की करामत है कि किसी खातून ने उनसे दुआ कराई कि मेरे यहाँ बेटा पैदा हो वो कहा ठीक है तेरे यहाँ बेटा पैदा हो जाएगा अल्लाह तुझे बेटा दे देगा उसके बेटे की ख्वाहिश थी लड़कियां ज्यादा होंगी लेकिन जब पैदाइश हुई तो वो लड़की थी वो औरत परेशान हाल उनकी खिदमत में हाजिर हुई और उसने कहा कि साहब आपने तो ये फरमाया था अल्लाह में तुझे बेटा देगा मेरे तो बेटी हो गई बरल उन्होंने कहा कि भाई बेटा भी, भी अल्लाह की मखलूक है वो भी औलाद है बेटी भी, भी अल्लाह की दीदी एक रहमत है लेकिन उस औरत ने इतना ज्यादा मुजाहरा किया अपनी तकलीफ का तो बड़े भी साहब ने कहा कि नहीं कोई नहीं अल्लाह ताला जो करता है सही करता है तो अपने घर जा वो बेटी है तू जाके तो देख वो औरत जब अपने घर पहुंची उसने जाके देखा तो वो लड़का लड़का नहीं वो लड़की नहीं थी वो लड़का था अब इसमें ये करामत तो अपनी जगह है लेकिन कोई भी करामत या कोई भी मौजदा बगैर कानून की नहीं होता कानून अपनी जगह कानून वहां भी ये कानून है कि हजरत बड़े पीर साहब जो है वो चूंकि के कानून से वाकिफ थे उन्होंने उस लड़की को जो गालिब रुख लड़की का था उस लड़की को मकलूब कर दिया और उस लड़की के अंदर जो लड़के का रुख मकलूब तस्वालिब कर दिया फार्मूला जो आदमी जानता है तो फार्मूले के हिसाब से उन्होंने जो गलबा था जिस रुख का उसको बदल के मकलूब कर दिया और जो मकलूब रुख तस्व कर दिया नतीजे में जींस तब्दील हो गई और यहाँ भी जितनी जिनसी केसेस आते हैं जिसमें तब्दीली होती है यहाँ भी वही कानून है कि वो अंदर का जो मकलूम रुख है वो ख्यालात की वजह से कंसनट्रेशन की वजह से वो गालिब हो जाता है आपने देखा होगा हमारे पास इस कस्म के बहुत सारे केसेस आते हैं कोई लड़की होती है उसकी दिली खाश की होती है कि वो लड़का बन जाए और तो उसमें बड़ा वो फोर्स करती है कि नहीं साहब ऐसा होना ही चाहिए मुझे लड़का ही बनना वो लड़कों के कपड़े भी पहनती लड़कों की मशागल भी उसके लड़कों जैसे होते हैं। इसी से। कभी कोई लड़का भी आता है लड़कियों की तरह बाल भी रखता है लड़कियों की तरह हाथ में मेहंदी भी लगाता है लड़कियों की तरह जेवर मान में पहनता है और इतना ज्यादा इन होता है इस जज्बे में कि उसके सामने कोई बात ही नहीं होती बात ही, ही होती कैसा वो मुझे तो बस लड़की बनना है या लड़की के तो मुझे लड़का तो बनना है तो अगर कानून है किसी भी आदमी का जहन अगर अपने अंदरूनी रुख की तरफ मरकूज हो जाए और उसकी ताकत आदम की जहनी मरकजियत के बराबर हो जाए तो आदम से मिले हुए विरसे के मुताबिक उससे अमन दरामद होगा वो आदमी जो है उसकी जिस्ट दे सके बात ये हुई नि? कि यहाँ जितनी भी कायनात है ये दो रुखों से मुरक्कब है बजाहिर हम कहते हैं कि साहब एक मुजक्कर है एक मोहनस है एक माँ है एक बाप है लेकिन अंदरूनी नजर जब खुल जाती है तो उससे नजर आता है कि मर्द भी दो रुख से मरकब है उसके अंदर मकलूब रुख औरत है और औरत भी दो रुख से मरकब है और उसके अंदर मकलूब रुख मर्द है उस सारा वो मैंने पढ़ा नहीं मैंने वही बयान कर दिया ये लिखा हुआ है